हेलो गाइस, सलाम अलैकुम। दिस इज़ मुज़फ़्फ़र लोन। राइट नाउ आई एम ट्राइंग टू क्रॉस मार्गन रोड बाय फुट। दिस इज़ व्हाट इंडियन गवर्नमेंट इज़ गिविंग एज़ ए गिफ्ट टू क्रॉस दिस हिली रोड ड्यूरिंग दिस हॉर्श वेदर्स। और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन फेल्ड टू प्रोवाइड एयर सर्विस टू ईच एंड एवरी रेजिडेंट ऑफ Warman Valley, so that because of that, every one who wants to move away from Warman Valley to other parts of the valley towards Kashmir, Jammu, and other areas of our country, they need to cross nearly about 50 kilometers by foot, without any accommodation facility, because this is the place where nobodies are living only for 2-3 months, that also during summer period. Nobody is ready to trek this hilly road during these harsh weathers. This is a necessary task for each and every resident of Warman Valley to cross this dangerous road by foot, just because we have no other option. However, our district administration and governor administration is giving a false hope that we are providing a service from Kishtwar to Warman, which is totally a wrong announcement by our governor as well as district administration, because hardly just 5 to 10% are airlifting within 15 days to 1 month, because nowadays nobody is ready to move from Kishtwar to Warman. This is the season when the residents of Warman Valley are moving from Warman to Kishtwar or other parts of Jammu and Kashmir. So this is not possible for Kishtwar administration. That they can arrange the passengers for both sides. That is from Kishtwar to Warman and Warman to Kishtwar. There needs to be one side movement. Nowadays, Warman to Kishtwar, and after that, during March, April, from Kishtwar to Warman. We are suffering just because our administration, district administration, are asking that we have no passengers nowadays from Kishtwar to Warman, and there's only one option for our district administration, that they need to send empty helicopters to Warman so that they can continue their air service without any hesitation. This is what we are suffering, we are dealing with. We have some persons who need to move from Warman for educational purpose, other persons for business purpose, some of the persons are laborers, and some of the persons are government employees. They need to report in district headquarters Kishtwar
for their official purpose. Thank you. This is Muzaffar Lone right now from Nadibalan, Vardhan. यहाँ किला कलान ने पूरे वादी को अपनी लपेट में लिया है. वहीं पे मड़वा और वाड़वन ऐसे दो लैंडलॉक्ड इलाके हैं जहां पे आज टेम्परेचर जो है -18 तकरीबन -18 प्लस मड़वा में होता है और -20 प्लस वाड़वन में होता है. तो अगरचे यहाँ पे जो है वादी के दूसरे इलाकों में बिजली है और दूसरी फैसिलिटीज जो है अवेलेबल है, मगर वाड़वन और मड़वा में ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है जिससे हम कोप अप करें इन सर्दियों के दिनों में. तो ये एक बदकिस्मती है हमारे लिए कि 21st सेंचुरी में भी हमें कोई भी जो है बेसिक फैसिलिटी जो अवेलेबल नहीं है. मेरी कुछ डिमांड्स है जिनको विद इन नो टाइम इन सर्दियों के आम में जो है अजाला किया जाना चाहिए. मैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से अपील करता हूँ, जिसमें से नंबर एक जो है चॉपर सर्विस फॉर अपर वैली. अपर वैली वाड़वन का एक इलाका है जहाँ पे जो है 3-4 पंचायत है. ये तो उन पंचायत में जो है जहाज सर्विस नहीं जाती है. हालांकि जहाज डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर किश्तवाड़ से वाड़वन जाता है, वहां पे उनको वाड़वन में इनशन तक ही जाता है. तो इनशन तक जो है हमारी अपर वैली की सवारी जो होती है उनको फिर वहां से घर तक काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है. एवलांच का खतरा होता है, पूरा एक दिन लगता है वहां से बर्फ के ऊपर से चलने में और एवलांच का खतरा रहता है. तो मेरी डिमांड है कि चॉपर सर्विस जो है अपर वैली के सवारियों को अपर वैली में ही छोड़ा जाना चाहिए. नंबर दो जो है वैक्सीन इस वक्त अवेलेबल नहीं है अपर वैली में. वैक्सीन जो बच्चों के लिए होती है तो उनको हेल्थ सेंटर तहसील हेडक्वार्टर पे करते हैं, तो उनके उसके लिए भी हमारी माओं बहनों को 10 से 12 किलोमीटर पैदल जाना पड़ता है अपने बच्चों को लेके, तब जाके उनको वैक्सीन किया जाता है तहसील हेडक्वार्टर पे. तो मेरी डिमांड है कि वैक्सीन जो है हर एक हेल्थ सेंटर में अवेलेबल होनी चाहिए. जो हेल्थ सेंटर आमने हमारे पंचायत में जो भी हेल्थ सेंटर अवेलेबल हो तो उस पे हमारे ये जो है वैक्सीन की सहूलियत जो है वहीं पे अवेलेबल होनी चाहिए. तो लाडली बेटी स्कीम के थ्रू फॉर्म भरे हैं लोगों ने, हालांकि हेल्थ ऑफिशियल्स ने तो फॉर्म लिए हैं, मगर इसका बेनिफिट क्या है और उसके ऊपर कोई एक्शन भी नहीं हुआ है. मेरी डिमांड है कि लाडली बेटी स्कीम के क्या बेनिफिट्स है और क्यों ये फॉर्म भरवाए गए हैं लोगों को, फर्दर एक्शन इस पे क्यों नहीं हुआ है, तो इस पे भी जो है गौर किया जाना चाहिए. ये मेरी सीएमओ के इस्तेवाड़ से, स्पेशली मेरी सीएमओ के इस्तेवाड़ से गुजारिश है कि वो इस मसले को पर्सनली टेकअप किया जाए. तो उसके बाद जो है हमारा जो है शीप्स की बीमारी वहां पे उठी है, भेड़ बकरियों की बीमारी जो लगी है हमारे अपर वैली के पंचायत में भी और वाड़वन के दूसरे पंचायत में भी. तो वहां के लिए एक डॉक्टर टीम को डेप्यूट किया जाना चाहिए ताकि वो वैक्सीन कराया किया जाए वहां भेड़ बकरियों को. लाखों के तादाद में जो है नुकसान हुआ है इलाके में भेड़ बकरियों का, हूबहू मरते हैं भेड़ बकरियां वहां इलाके में, तो इसके लिए वहां वैक्सीन भेजी जानी चाहिए. तो ये कुछ मेरी डिमांड्स है जो विद इन नो टाइम इनको इजाला किया जाना चाहिए. थैंक यू.